अभी अभी फर्जी आईपीएस 2 अभी आ रहा है साउथ के जैसा। फर्जी आईपीएस 2 आ रहा है। हाँ साउथ के जैसा, जिसमें मारपीट होता है पूरा, और सा आ रहा है। अरे पूरा बजट का, अरे बहुत बड़ा बजट का है। और आपका बैक टू बैक लगातार सॉन्ग आ रहा है। और मेरा कल गाना रिलीज हो रहा है। कौन सा सॉन्ग है? पोरे पोरे बताता राजा जी। 2 लाइन दर्शकों के लिए हो जाए। इतनी है बस। पोरे पोरे बताता राजा जी विशाल म्यूजिक पर आ रहा है। बहुत मस्त गाना है, उसमें हमें एक्टिंग भी की है बहुत अच्छा उसमें थोड़ा। आप कुछ पहले की कहानी बताइएगा, जब आप फर्जी आईपीएस बने हुए थे किस तरह क्या हुआ था? तो बहुत क्योंकि लंबा आपको था। मैंने फर्स्ट बार इंटरव्यू कर रहा हूँ, कुछ थोड़ा बहुत बताइए। वो देखिए, हम ठगा गए थे किसी के झांसे में। कौन ठगा था? वो मनोज सिंह ठगा था। कैसे उनसे मुलाकात हुआ मनोज सिंह से? गए थे कहीं घूरने के लिए, तो वहीं पर मुलाकात हो गया था। कहाँ गए थे घूमने के लिए? झरना।